कल करवा चौथ है। करवा चौथ पर स्त्रियां अपने पति की लंबी उम्र के लिए उपवास रखती हैं और रात को चंद्रदेव को जल देकर, अर्घ देकर जब व्रत खोलती हैं। तो आओ मैं आपको भजन संगनी में करवा चौथ की व्रत की कथा कहानी सुनाती हूँ। एक राजा रानी थे, उनके 7 बेटा एक बेटी थी। भाइयों की बहनें बहुत प्यारी थीं। वह उसके बिना रोटी भी नहीं खाती थीं। एक दिन करवा चौथ आई तो उनकी बहन ने व्रत रखा। उसके भाई खाना खाने बैठे तो पूछा कि हमारी बहन कहाँ है। उनकी माँ ने कहा कि आज उसका व्रत है, आज करवा चौथ है। भाई बोले वह कब खाएगी। उसकी माँ ने कहा वह चांद देखकर व्रत खोलेगी। उसके भैया बोले चांद तो हम अभी ला देते हैं। कोई भैया घास लाया, कोई भैया चलनी लाया, कोई कुछ लाया। उन्होंने बहन को चंदा दिखा दिया। बहन भाई से बोली भाई चंदा उगाया देख लो। वह बोले हमारे यहाँ नहीं उगा। जैसे ही बहन ने गस्सा पहला खाया, पहला गस्सा में बाल आया, दूसरे में छींक आई, तीसरे गस्सा खाते ही पति के मरे की खबर आ गई। भागी भागी ससुराल पहुंची, बोली मैं इनके मिट्टी खराब होने नहीं दूंगी। जमुना किनारे बैठ गई। उसकी ननद रोजाना रोटी कुल्हड़ में पानी दे आती थी, पानी को फैला देती, रोटी को गाड़ देती। कार्तिक पीछे अगहन की चौथ आई, उससे होली चौथ मैया बोली चौथ मैया मुझको सुहाग दे। वह बोली तू तो 7 भैयन की बहन है, व्रत खंडित करती है तो को सुहाग कहाँ। बाद में फूस की चौथ आई, उसने कहा चौथ मैया सुहाग दे, उसने भी यही कहा। ऐसे ही सब चौथ उसने सब चौथ कहा, किसी ने उसको सुहाग नहीं दिया। उससे कहा वो ही सुहाग देगी जिसने सुहाग लिया है। आखिर में कार्तिक की चौथ आई, उसने कहा चौथ मैया सुहाग दे तो सुहाग कोई नहीं देगा, जिसने लिया है वही देगी। श्रृंगार का सामान लेकर बैठ जाना, दातन खाएगी, लातन मारेगी, उसको कसकर पकड़ लेना। उसने कहना चौथ मैया सुहाग दे। उससे कहा तो 7 भैयों की बहन है, व्रत खंडित करती है, सो तो को सुहाग सो कहाँ। उसने कहा माँ अब व्रत खंडित नहीं करूंगी। उसने कन्नी उंगली चीर कर छींटे दिए और हर हर करके बैठ गई। उसने सब श्रृंगार किए, दोनों सारपा से खेलने लगे। उसकी ननद रोटी लेकर आई, उसने देखा भैया और भाभी सारपा से खेल रहे हैं। वह भागी भागी घर गई। भैया भाभी सारपा से खेल रहे हैं तो वह भी भागी भागी आई। सास बहू के पैर छूने लगी, बहू सास के पैर छूने लगी। सास कहे बहू तेरा भाग्य, बहू कहे सास तेरा भाग। सास बेटे बहू को घर ले वालाई। चौथ मैया जैसा सुहाग उसको दिया वैसे सबको देना। बोलो कर चौथ मैया की जय।